आपके लिए एक स्पेशल सा सैलड बनाने वाली हूँ, विच इज माई फेवरेट 3-in-1 टोमेटो सैलड. You can make 3 dishes or maybe 4 dishes using the same salad. इसीलिए मैं ये बहुत often बनाती हूँ and मेरे friends को बहुत पसंद है ये. It's very very light and so versatile and it uses fresh tomatoes, cherry tomatoes भी use करती हूँ, fresh whole tomatoes, there's olives, so much goodness. ये टोमेटो सैलड में मैं पास्ता बनाने वाली हूँ, सम ब्रुशेटा एंड सम कुस्कुस. सो आई नीड प्लेंटी ऑफ वाटर. मुझे पास्ता बॉईल करना है प्लस मेरे कुस्कुस को हाइड्रेट करना है, सो आई नीड अ लॉट ऑफ इट. सो जस्ट यूज लाइक अ लीटर ऑफ वाटर. ऑलराइट, तो इसे हम गरम करने के लिए छोड़ देते हैं. टिल देन लेट्स जस्ट स्टार्ट प्रिपेयरिंग अ टोमेटोज. Obviously, since we're making tomato salad, we need lots of tomatoes. Try using ripe tomatoes and thoda bhi kacha nahi hona chahiye. I want very, very juicy flavors. The tomato highly debated hai, whether it's a fruit, whether it's a vegetable, but you know, it doesn't matter. Bahut hi healthy hai, kyunki ye hai vitamin A rich. It has lycopene. Protects your skin against the sun. So ये बहुत ही अच्छा summer fruit है. मेरा एक बहुत ही favorite Italian salad है जिसमें सिर्फ mozzarella, fresh buffalo mozzarella and tomatoes and basil use किया जाता है and it is so delicious. तो हमने हमारे टमाटर cut कर लिए हैं. Let's just put it on our bowl. A lot of people try to remove the seeds क्योंकि बहुत pulpy होता है and salads में उन्हें पसंद नहीं है, but मुझे बहुत पसंद है because that's where all the flavor is and it's very good for your health in general. So I don't know why you would want to throw it away. So in addition to these tomatoes, I want to add cherry tomatoes. Cherry tomatoes flavor wise बहुत ही strong है compared to your regular tomatoes and I just love कि जैसे cherries के तरह दिखाई देते हैं and they just burst in your mouth. It's just lovely. So, you can add whole cherry tomatoes. All right, ये हो चुका है. Let's add some of the olives. Now, olives are rich in vitamin E, and pasta, salads, दोनों में use किया जाता है. Just make sure that you are washing them off the brine, क्योंकि काफी salty होते हैं. So I washed them and I've placed them in the bowl. And थोड़े से black olives भी. Olives are great if you have arthritis, if you have any heart diseases. And it's lovely for your skin. Olive oil तो बहुत लोग use करते हैं for oil massages. Let's just check on our water right now. पानी उबलने लगा है. So the first element that we are going to use for our 3-in-1 salad is couscous. Couscous is semolina flour which has been turned into tiny grains. Middle East mein bahut use kiya jata hai and it's a substitute to rice. Isme pani dalna hai, so if you have 1 cup of couscous, double the amount. Jaise rice banate hain waise hi. So I've added 1 cup of couscous. Gonna add 2 cups of water to it. कप्स ऑफ बॉइलिंग वाटर और इसे हमें सिर्फ क्लोज करना है एंड जस्ट लीव इट. दैट्स इट. थोड़ी देर में वो पक जाएगा. सो नाउ वी हैव टू स्टार्ट ड्रेसिंग अप आवर सैलड एंड वी हैव टू स्टार्ट मेकिंग अ पास्ता. सो यू हैव टू बी वेरी क्विक एट दिस. वेल द वाटर इज बॉइलिंग, एड योर पास्ता. आई लाइक यूजिंग फ्यूजली, यू कैन यूज स्पेगेटी इफ यू वॉन्ट. थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें. Give it a quick stir. Never ever add oil जब आप पास्ता बॉइल कर रहे हैं. लोग सोचते हैं कि इट विल अवॉइड स्टिकिंग, बट द एक्चुअल थिंग इज वाटर. तो आप इसमें तेल ना डालें, यू जस्ट रुइनिंग अ बोल एंड मेकिंग मोर डिशेज फॉर यू टू वॉश. सो इसे हम बॉयल होने छोड़ देंगे अबाउट 10 मिनट्स.
सो इसमें थोड़ा सा बालसामिक विनेगर हम ड्रिजल करेंगे, अबाउट 2 टेबलस्पून, थोड़ा सा सॉल्ट एंड पेपर. जैसे ही आप टमेटोज में सॉल्ट डाल देते हैं उसका पानी छूटने लगता है, सो डोंट वरी अबाउट इट, दैट्स व्हाट वी वांट. थोड़ा सा पेपर एंड हर्ब्स के लिए हम डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश पार्सली. ओके, नाउ इट्स टाइम फॉर यू टू गेट योर हैंड्स डर्टी. इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए. कैन मैश इट अप एज यू गो. ऑलिव्स को क्रश कर सकते हैं. डोंट बी डेंटी अबाउट इट, गेट इन देयर, स्टार्ट वर्किंग इट. इफ यू वॉन्ट आप सनड्राइड टोमेटोज भी डाल सकते हैं इसमें, उसका थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए. इट्स अ ब्यूटिफुल फ्लेवर, बट आई वॉन्ट कीप इट वेरी वेरी फ्रेश, इसीलिए मैंने फ्रेश टोमेटोज यूज़ किए हैं. सो ये ऑलमोस्ट बन गया है, विल जस्ट लेट इट सिट. सो हमारा टोमेटो सैलड रेडी हो चुका है. लेट्स जस्ट टेक अ लुक एट आवर पास्ता एज वेल. इट नीड्स अबाउट 4 मोर मिनट्स, तब तक हम ब्रेड रेडी कर लेते हैं. सो सिंस मैंने आपको कहा था ये 3-in-1 सैलड है, मैं इसमें एक ब्रुशेटा बना रही हूँ. I'm making a couscous, I'm making a pasta, and two things are happening at the same time. Salad ready ho chuka hai, so let's just toast the bread a little bit. Bread toast karne ke liye, let's just flip the board. Bread knife le lete hain. आप एक फ्रेंच लोफ यूज़ कीजिएगा, क्योंकि इसका जो कंसिस्टेंसी है, इसका जो टेक्सचर है एंड द क्रस्ट, इट्स ग्रेट फॉर ब्रुशेटास. आई हैव 5 ऑफ माय ब्रेड रेडी, सो ऑल आई नीड टू डू इज हीट अप अ पैन. अगर आप चाहें तो ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, बट आई जस्ट वॉन्ट टू ड्राई रोस्ट इट. My bread is toasting right now and salad ready ho chuka hai. Couscous bhi almost ready. Lightly toast karna hai. Agar aapke paas ek grill hai, so nothing like it. You can just slice up your bread, grill mein dal dijiye, set it to 5 minutes and you get really crisp toast. Halka sa color bhi aa gaya hai and that's what we need. It's exactly what we need in fact. Okay, so टोस्टी रेडी हो चुका है, सो लेट्स जस्ट प्लेट अप द टोस्टीज. लेट्स गेट अ प्लेट आउट, टर्न ऑफ द हीट. अब हम एक स्पून लेकर टमेटो सैलड उसमें डाल देंगे. टॉप इट अप विद एज मच एज यू कैन. इसमें ऑलिव्स है, टोमेटोज है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टोमेटोज इन फैक्ट. लेट्स गेट सम ऑलिव ऑयल, थोड़ा सा ड्रिजल कर लेते हैं इसके ऊपर. सो दिस इज डिश नंबर 1 जो रेडी हो चुका है. नाउ दिस इज डिश नंबर 2, कुसकुस. एक फोर्क ले लीजिए एंड इसे थोड़ा सा फ्लफ अप करना है. देखा आपने कितना इजी है ये बनाने में, एंड इट्स इजीली अवेलेबल. और इसको आप ग्रेवी के साथ खा सकते हैं. अगर आप एक लैम करी बनाएं, चिकन करी बनाएं, इट्स अ ग्रेट सब्स्टिट्यूट फॉर राइस. तो अब हम इसमें हमारा टोमेटो सैलड डालेंगे. Mix it up. So हमारा couscous salad भी तैयार.
Let's get a plate out. हमारा पास्ता भी रेडी हो चुका है. अब इसे हमें सैलड में मिक्स करना है. सो वी विल जस्ट टेक द बोल दैट वी हैव बीन यूजिंग, ड्रेन ऑफ द वाटर. सैलड ठंडा है लेकिन जो पास्ता का हीट है उससे वो थोड़ा और गर्म हो जाएगा एंड इट विल बिकम अ लिटिल सूपी, आई मीन एंड अ लिटिल सॉसी एज वेल, सो इट टेस्ट रियली ग्रेट. सो होल व्हीट पास्ता विथ टोमेटोज इज रेडी एज वेल. इसे टॉस करना है. इट्स गॉट ऑलिव्स, इट्स गॉट टोमेटोज. नाउ आई विल ऐड सम फेटा चीज टू इट. मुझे फेटा चीज बहुत पसंद है क्योंकि ये लाइटर है कंपेयर टू अदर चीज. सो इंस्टेड ऑफ यूजिंग मोजरेला या पार्मेजान, आप फेटा चीज क्रम्बल कर ले तो भी क्रीमीनेस आ जाता है. लेट्स टॉस इट अप अगेन. So this is our pasta salad, bruschetta and couscous. So here it is, my 3-in-1 bonanza salad, tomato salad. Isn't that great? Aap kabhi bhi bana sakte hain ye. Whether you're tired, whether you're expecting friends, all of a sudden, आप definitely उनको impress कर सकते हैं with 3 dishes. So आप definitely ये बनाइएगा. So why don't you go take a recap and take down all the ingredients and the recipe and definitely make it at home, okay? 3-in-1 bonanza salad बनाने के लिए हमें चाहिए tomatoes, cherry tomatoes, green olives, black olives, couscous, pasta, balsamic vinegar, olive oil, French loaf bread, feta cheese, salt and pepper, water. 3-in-1 bonanza salad बनाने के लिए सबसे पहले एक पॉट में पानी गर्म करें. 3-4 टमेटोज चॉप करें. चॉप टमेटोज को बोल में निकाल लें. इसमें चेरी टमेटोज, ग्रीन ऑलिव्स, ब्लैक ऑलिव्स ऐड करें. एक बोल में 1 कप कुसकुस निकाल कर उसमें 2 कप बॉइलिंग पानी डालें और लिड से ढक लें. उबलते पानी में पास्ता ऐड करें, सॉल्ट ऐड करें और मिक्स करें. 10 मिनट तक बॉईल करें. तैयार किए हुए टमेटो बोल में 2 टेबलस्पून बैल्समिक विनेगर ऐड करें. सॉल्ट एंड पेपर ऐड करें. पार्सली ऐड करें और अच्छे से मिक्स करें. ब्रेड रोस्ट करने के लिए फ्रेंच लोफ ब्रेड को स्लाइस करें. एक पैन गरम करें और उस पर ब्रेड रोस्ट करें. प्लेट अप करने के लिए 1 प्लेट में रोस्टेड फ्रेंच ब्रेड लोफ को सर्व करें. टोमेटो सैलेड से टॉप अप करें. उसे ऑलिव ऑयल से ड्रिजल करें. सेकेंड डिश बनाने के लिए कुसकुस बोल में टोमेटो सैलेड ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स करें. 1 प्लेट में सर्व कर लें. थर्ड डिश बनाने के लिए टोमेटो सैलेड बोल में बॉइल्ड पास्ता ऐड करें. उस पर फेटा चीज ऐड करें और अच्छे से मिक्स करें. तैयार है आपका 3-in-1 बोनांजा सैलेड.